आज हम बात करेंगे सीआरपीएफ एससीएम का, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री एंड एएसआई स्टेनो का। इसका एग्ज़ाम इस समय चल रहा है एससीएम का। आपको बता दे रहे हैं कि इसके बारे में आज हम कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। कितना कट ऑफ इसका जा सकता है, कितने में आपका एग्ज़ाम निकल सकता है, आप क्वालिफाई हो सकते हैं, इसके बारे में पहले डिटेल देख सकते हैं। यह लाइन स्टार्ट हुआ था इतने को, लास्ट डेट 31 जनवरी को है और एग्ज़ाम डेट देख रहे हैं 22 से 28 के बीच, लेकिन 22 से आपका 11 मार्च तक चल रहा है। 11 मार्च तक है, 11 मार्च तक चलेगा एग्ज़ाम इसका सीआरपीएफ एससीएम का। इसमें एज लिमिट वालों का 18 से 25 वालों को भर सकते थे। इसमें देख लीजिए आपका एग्ज़ाम के बाद आपका होगा इसमें टाइपिंग, कंप्यूटर टाइपिंग होगा इसमें। या देख लीजिए इंग्लिश के लिए 30 WPM और हिंदी के लिए इतना भी है। अगर आप अब से स्टार्ट कर रहे हैं टाइपिंग तो हम ये कहना चाहते हैं सबसे बेटर इंग्लिश टाइपिंग पड़ेगा। अगर आप पहले से सीखे हैं हिंदी तो हिंदी टाइपिंग तब उसके लिए अच्छा होगा। और आप वही कट ऑफ बताएं कि कितने वालों को, अगर कितना क्वेश्चन सही है तब आपको टाइपिंग चालू कर देना चाहिए। इसमें पोस्ट देख लीजिए 1458 पोस्ट वाले की हम बात कर रहे हैं एससीएम। इसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री, इसे देख लीजिए 1315 पोस्ट है। स्टेनो सब इंस्पेक्टर का 143 पोस्ट है उसमें। उसके बाद फिजिकल एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम हो रहा है इस समय। एग्ज़ाम के बाद आपको हम बता दे रहे हैं कि एग्ज़ाम के बाद आपका होगा टाइपिंग टेस्ट, उसके बाद फिजिकल होगा। उसके बाद यहाँ देख लीजिए फिजिकल के लिए हाइट होना चाहिए 165 सेमी होना चाहिए और एससी के लिए 162.5 सेमी होना चाहिए, अदर के लिए 155 होना चाहिए, एसटी के लिए 150 सेमी होना चाहिए। चेस्ट कितना होना चाहिए देख लीजिए 72 से 82 होना चाहिए। 72 नॉर्मल होना चाहिए, फुलाने के बाद 82 होना चाहिए। एससी के लिए देख लीजिए ओनली 76.81 सेमी होना चाहिए। और हम बता दें आज हम इसके कट ऑफ के बारे में आपको बता दे रहे हैं। इस समय आपका एग्ज़ाम चल रहा है 22 से लेकर के 11 मार्च तक, 11 मार्च तक अभी चलेगा। हम एनालिसिस करने के बाद ये बता पा रहे हैं कि अभी तक जो एग्ज़ाम पूछा है 22 तारीख से आज तक जो पूछ रहा है इसमें जीएस जो है, इसमें हम आपको बता दें जीएस जो है जीएस हार्ड पूछ रहा है और जीएस और मैथ इसमें काफ़ी हार्ड पूछ रहा है। हम एनालिसिस किए, इसमें पता चला कि 22 से लेके अभी तक आज तक इसमें जीएस और मैथ काफ़ी हाई लेवल का पूछ रहा है इसमें। तो इसीलिए इसमें कट ऑफ अगर देखा जाए तो जिसका 40 से 45 के बीच अगर रहेगा और टाइपिंग में बुलाया जा सकता है, ये अनुमान है। और इसमें लेकिन आपको फाइनल नहीं मिलेगा, फाइनल आपको वर्दी नहीं मिलेगा। अगर आपको फाइनल अगर लेना है तो इसमें आपका 62 से लेकर के आपको होना चाहिए 65 के बीच में। 62 से 65 के बीच में जिसका रहेगा, ये ओबीसी के लिए है, ओबीसी के लिए बता दे रहे हैं। बाकी अपना कैटेगरी वाइज 2-4 नंबर कम बेसी करके आप देख लीजिएगा। इसमें 62 से 65 के बीच जो रहेगा ओबीसी में उसका हो जाएगा सिलेक्शन, वो फाइनल में आ सकता है। तो थैंक यू सो मच इमेज एकेडमी से जुड़ने के लिए। जय हिंद, जय भारत।